हे व्हाट्स अप। आज है क्या डे 4 और जब से मुझे सिम्टम्स आए तब से डे 6। आज सुबह से मुझे खराश हल्की हल्की चालू हुई है, खांसी और छींक स्नीजिंग भी चालू हुई है। सो मुझे सबसे दूर ही रहना है ऑफ कोर्स। और आज मेरी बात हुई मेरे न्यूट्रिशनिस्ट से जिन्होंने पूरा ट्रांसफॉर्मेशन में हेल्प की थी। उन्होंने मेरे को बताया कि काम करना धीमे धीमे चालू करो, जितना लेज़ी रहोगे उतना इसको फाइट करने में दिक्कत होगी। कहते हैं इट्स जस्ट फ्लू टाइप की चीज़, ऐसे लेके चलो एंड जस्ट अपने आप को एक्टिव रखो, वॉक करते रहो, अंदर मोबिलिटी एक्सरसाइजेज स्ट्रेचिंग करते रहो, अपना काम करना चालू कर दो। कल से मैं गिटार प्रैक्टिस चालू कर दूँगा, यहाँ बैठ के नहीं या मे बी बैठ के। ऑफ कोर्स मेरे को चेयर पे भी आना है, बेड पे बैठे बैठे बेकार हो रहा है सब कुछ। हल्का सा गिटार प्रैक्टिस चालू करूँगा। डे आफ्टर आई थिंक आई विल स्टार्ट माय गिटार लेसन्स। अगर आप लोगों ने मेरा कोर्स ज्वाइन कर रखा है वेंसडे थर्सडे से हम लोग क्लासेस चालू कर रहे हैं। और यूट्यूब पे एक वीडियो भी डालना है मुझे, प्रॉबली कल या परसों में एक वीडियो डालूंगा कॉर्ड्स निकालने की निंजा टेक्निक नंबर 2। वो टेक्निक मैं बहुत यूज़ करता हूँ, बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। जो मैंने कॉर्ड्स निकालने की निंजा टेक्निक एपिसोड 1 में चीज़ें यूज़ की थी वो मैं इतनी नहीं यूज़ करता जितनी मैं ये वाली यूज़ करता हूँ। मैं आपको इसका वीडियो डे आफ्टर आपको मिल जाएगा। मैं कोई भी एक रैंडम गाना उठाऊंगा, उसकी कॉर्ड्स निकाल के दिखाऊंगा कि मैं कैसे कॉर्ड्स निकालता हूँ और कैसे आपको निकालनी चाहिए उस टेक्निक से। वो टेक्निक बहुत यूज़फुल है, हर गाने पे लग जाती है ऑलमोस्ट। देन आज मैंने खाया था फिश राइस सुबह और शाम दोनों। अभी मैंने थोड़ा सा चिकन भी खाया। मेरे को बताया गया है, मेरे न्यूट्रिशनिस्ट से जो बताया मैं आपको शेयर करूँगा। डाइट एकदम नॉर्मल रखनी है, जो हमारी बैलेंस डाइट होती है। ऐसा नहीं कि कार्ब्स बढ़ा देना है, फैट बढ़ा देना है, शुगर बढ़ा देना है, कुछ भी नहीं। एकदम नॉर्मल डाइट रखनी है। विटामिन सी लेते रहना है, जिंक लेते रहना है, विटामिन डी लेता रहना है। ये कुछ चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो। अगर आपको कोविड नहीं भी हुआ तो भी आप ये चीज़ें कर सकते हो। और वो हमेशा शुरू से इम्फेसाइज करते थे मेरे न्यूट्रिशनिस्ट कि भाई जितना एक्टिव रहोगे, जितनी लीन मसल डेवलप करते रहोगे, उतनी आसानी से कोविड को फाइट कर ले जाओगे। कौन से देश का नाम बताया था उन्होंने, मैं कमेंट को पिन करके लिख दूंगा अभी। अगेन जैसे ही कैमरा ऑन करता हूँ मेरे ऐसे सब थॉट्स चले जाते हैं। उन्होंने एक देश का नाम बताया था, वहाँ पे गवर्नमेंट सिटीजन्स को बस ये बता रही है कि भाई खुले में वर्कआउट करो, खूब अच्छे से वर्कआउट करो, एक्टिव रहो। ये है कोविड को फाइट करने की टेक्निक। आज उन्होंने भी मुझे बताया, कहते तुम्हें माइल्ड सिम्टम्स इसलिए हैं क्योंकि अगर तुम आज से 1 साल पहले वाले आकाश होते तो तुम्हें बहुत प्रॉब्लम होती। सोर थ्रोट, ब्रेथलेसनेस, हॉस्पिटलाइजेशन हो सकता था। बट कहते कि सिंस यू ऑप्टेड फॉर दिस लाइफस्टाइल, यू डेवलप्ड सम मसल्स, लॉस्ट ऑल द फैट यू हैड, इसलिए तुम काफ़ी आसानी से चीज़ें कर पा रहे हो। और अगर आप लोग नहीं कर पा रहे हैं, आप लोग को भी कोविड हो गया है, नो प्रॉब्लम। ये जो मैंने चीज़ें बताई, विटामिन सी, विटामिन डी, जिंक, और थोड़ा सा अब से एक्टिव हो जाओ, है ना। कुछ योगा देखते रहो, अपने आप को स्ट्रेच करते रहो। बहुत अपने आप को एक्सर्ट नहीं करना है, बर्पीज करने को और पुलअप्स करने को नहीं कह रहा हूँ। बट अब से हमें सीख ले लेनी है कि भाई एक हेल्दी बॉडी होने से आप डिजीज़ को भी बहुत आराम से फाइट कर सकते हो। ऐसा मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ, अगर ये मेरी हेल्दी बॉडी की वजह से कि केवल मुझे माइल्ड सिम्टम्स हैं। आई थिंक ये क्या होता है, वीडियो बनाते ही कुछ तो होने लग जाता है ऊपर। प्लीज़ अगर आप बिल्कुल सही हैं, अपने घर पे वर्कआउट चालू कर दीजिए। मेरे इंस्टाग्राम पे बहुत सारे वर्कआउट्स डाले हुए हैं और इस चैनल में भी, यूट्यूब चैनल पे आप सर्च करना, आपको कुछ वर्कआउट्स मिलेंगे। उन वर्कआउट्स को करो, दिन में 40-45 मिनट करो, ताकि आपकी बॉडी थोड़ी सी बेहतर हो जाए, इम्यूनिटी बढ़ जाए, है ना, स्टैमिना बढ़ जाए। इट विल रियली हेल्प यू। बाकी बहुत मन हो रहा है बजाने का, ठीक है, कल से मैं बजाना चालू करूँगा। आज मैं एक और दिन रेस्ट ले ले रहा हूँ, ऐसी अपनी खुशी के लिए। छुट्टी, एक और दिन छुट्टी, रेनी डे, स्कूल नहीं जाऊँगा मैं, कल से चालू हो जाऊँगा। और बाकी मेन चैनल पे वीडियो आएगा, उसको देखिएगा। अपना ख्याल रखिए, फिर से मिलते हैं, बाय।